हेलो दोस्तों, कैसे हो सब। वेलकम टू माय चैनल। तो दोस्तों, आज हम बताएंगे जियो फ़ोन का चार्जिंग जैक का लगाने का बिल्कुल आसान तरीका। और ये फ़ोन मेरे पास आया था और अब हम इसे खोलेंगे। तो दोस्तों, चार्जिंग जैक में जो प्रॉब्लम आती है, ये ज़्यादातर वाटर या ऑयल वगैरह चले जाता है जब आती है प्रॉब्लम। अब देखो, इसमें वाटर आया हुआ है ये रहा। अब इसे क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद हम इसकी रीडिंग चेक करेंगे। वीडियो लंबा ना हो इसलिए रीडिंग वगैरह की वीडियो इसमें नहीं आएगी। देखो, हमने इसे क्लीन कर दिया, बिल्कुल वाटर डैमेज था ये। और अब हम इसका चार्जिंग जैक चेंज करेंगे। तो दोस्तों, चार्जिंग जैक उतारते वक्त ये आपकी जो हॉट मशीन है, इसका 350 पे से करें और जब इसका जैक उतारें, ये देखो अब जो है ये उतर जाएगा जैक। इसमें होना शुरू हुआ है। और ये जो इसके 4 पॉइंट जो गोल्डन कलर के दिखाई दे रहे हैं, अगर 1% ये नहीं चलता है चार्जिंग जैक, तो इन चारों पॉइंट से जंपर कर देंगे। चार्जिंग जैक आसानी से चल जाएगा, लेकिन वाटर डैमेज नहीं है ज़्यादा, तो क्लियरली सब कुछ है। आसानी से चार्जिंग जैक इसमें काम करेगा। और दोस्तों, चार्जिंग जैक लगाते वक्त हमने इस पर पेस्ट लगा दिया है। अब इसमें हम चार्जिंग जैक इसका देखेंगे कौन सा लगेगा इसमें। दोस्तों, इसे इस तरीके से कर लें कि जिससे ये आपस में टच ना हो। रिबॉलिंग पेस्ट बोलते हैं वैसे तो इसे। अब ये रिबॉलिंग पेस्ट इस पर सही से लगा के इसे इस तरीके से कर लें। ये आपका हो गया कंप्लीट। अब चार्जिंग का जैक निकालेंगे। दोस्तों, ये चार्जिंग का जैक इसमें लगता है। इसे हल्का सा इस पर पेस्ट लगाएंगे चार्जिंग जैक पे, जिससे कि अच्छे से सोल्ड हो जाए, बोर्ड से अच्छे से चिपक जाए। ये देखो, इस तरीके से सोल्ड कर लेना है। एनी अदर कोई सा भी चार्जिंग जैक हो, उसे इसी तरीके से सोल्ड करें। दे कोई से ये इस तरीके से इसके 5 पॉइंट्स ये आप क्लियर कर लें। ये इस तरीके से अच्छी तरह, ये भी। और इसके जो स्टैंड्स वगैरह होते हैं, ये हैंड्स वगैरह, इन्हें भी आप अच्छी तरह पेस्ट कर दें। तो दोस्तों, ये इस तरीके से आप लगा दें। ये क्लियर हो जाएगा आपका। भी दे देगा छुट्टी का। ये आपका कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसे हॉट मशीन के द्वारा सॉल्ड करेंगे। दोस्तों, वीडियो देखते रहो। वीडियो हमारी और भी ऐसी अच्छी वीडियो आती हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करो, कमेंट करो। और जो कोई भी प्रॉब्लम फॉल्ट आपको दिखाई दे, उसकी हमें कमेंट करो, हम उस पर वीडियो डालने की कोशिश करेंगे। देखो दोस्तों, ये अपना आप ही जैक लग जाएगा इसमें। ये रहा। पेस्टिंग और अच्छे से ग्लू वगैरह लगाओगे तो चार्जिंग जैक अच्छी तरह से लग जाएगा। अब ये चार्जिंग जैक वर्क करने के लिए तैयार है। और बराबर में जो सिल्वर टेप हमने लगाई है, माइक के ऊपर लगाई है। माइक के ऊपर सिल्वर टेप या इस तरीके से अभी हटा देंगे हम सिल्वर टेप। सिल्वर टेप हटा दी। और देखो, सिल्वर टेप हटाने के बाद अब इसे हम चार्जिंग जैक को
ये पॉइंट जो है ना दोस्तों, ये पॉइंट रह जाते हैं, इन पॉइंटों को भी आप अच्छी तरह सोल्ड कर लें। वैसे मशीन द्वारा अच्छी तरह सोल्ड हो चुका है, लेकिन फिर भी एक बार तसल्ली के लिए आप इसे अच्छे से सोल्ड कर लें। ये रहा, कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें हम चार्जिंग का चार्जर लगाएंगे। और इसकी चार्जिंग चेक करेंगे। तो दोस्तों और इसमें डाटा केबल चार्जिंग वगैरह हम इससे यूज़ करेंगे। ये हमने इसमें लगा दी। ये चार्जिंग जैक इसका वर्क इन प्रोग्रेस सक्सेसफुल हो चुका है और ये चार्जिंग आपकी चल चुकी है। अब हम रीडिंग के द्वारा इसमें चेक करके दिखाएंगे किस तरीके से रीडिंग हो रही है। तो दोस्तों ये आपकी रीडिंग ये 4 पॉइंट से ऊपर ये 4.77